आठवां महाद्वीप का नाम है जिलैंडिया महाद्वीप। आठवां महाद्वीप वो पानी के अंदर है। जिलैंडिया महाद्वीप कहाँ है? पानी के अंदर। उधर हमजा नदी घुस गया जमीन के अंदर, पानी के अंदर घुस गया। कौन सा है? जिलैंडिया महाद्वीप। बाबू ये जिलैंडिया महाद्वीप पानी के अंदर घुसा है। जब ये पानी के ऊपर रहा होगा तो यहाँ पेड़ पौधे रहे होंगे, जीव जंतु रहे होंगे, और ये करोड़ों साल पहले नीचे धंसा है। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड पेट्रोलियम से लाल हो जाएगा। से इतना पैसा आएगा इन सब के पास, इतना पैसा। दूसरा इन सब के पास आबादी नहीं है, 3 करोड़ आबादी है ऑस्ट्रेलिया। कितना